Real News Punjabi। सिविल हॉस्पिटल ਜਿਹੜਾ ਦਰਖਤ ਡਿੱਗਿਆ ਹੈ ਟੁੱਟ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕਲੱਬ ਦੀ ਟੀਮ ਤੇ ਨਾਲ ਲੋਕਲ ਪਬਲਿਕ ਦੀ ਹੈਲਪ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਹਟਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਾਰਾ ਕਲੱਬ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਖੁਦ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਮੀਡੀਏਟ ਲੈਵਲ ਤੇ ਰਸਤਾ ਸਾਫ਼ कराया जा रहा है क्योंकि इधर नेड़े कैंटीन भी है। सामने देखा जाए तो एंबूलेंस आन जान का राह भी हैगा है तो बड़ा ही तेज़ी के नाल इस टाइम सवेर के 8:45 हो रहे हैं। हॉस्पिटल ऑलमोस्ट खुल चुका है तो इमीडिएटली इन्होंने एडा वड्डा दरख्त टुट के डिग्या वा उन्होंने हटा रहे ने जी। अभी देखो इन्होंने रस्सा फड़ लिया है सारे ने। इन्होंने दरख्त उपरों की वखरा कर दिता है। ये हुण साइड करते हुए उपरों वखरा करके सारा क्लब की तरफ तो मुहिम लगी हुई है। अज दरख्त जेड़े नेरी आंधी तूफान राती आया बरसात के नाल उन्होंने हटाने का जतिंदर कांजी प्रधान सारा क्लब ते मल्ली जी एंबूलेंस इंचार्ज ये लगे हुए ने मेहनत नाल काम हो रहा है। यह भी दरख्त जरा सड़क के विच सीगा जिहड़ी जलंधर रोड हैगी है उन्होंने साफ किया गया है। सारा क्लब दे प्रधान जतिंदर कांजी ते एंबूलेंस इंचार्ज मल्ली जी के द्वारा देखो प्रॉपर तरीके नाल सफाई चल रही है। इन्होंने ना सवेरे टाइम देखा ना कुछ जिस तरह ही मौसम थोड़ा जहा ठीक होया इमीडिएट लेवल पे हले भी वेखो दरख्त कितना हवा इन्नी तेज़ चल रही है फिर भी यह सेवा करने वास्ते घरों निकल गए। सवेरे 4 बजे नाल आंधी तूफान बहुत जबरदस्त आया जिस नाल कई थावां ते दरख्त डिगे हुए सी। मैं जब सवेरे सिविल हस्पताल बटाले आया तो देखा दरख्त डिगे हुए सी। मैं अपने सहारा क्लब के प्रधान श्री जतिंदर कांजी जी नूं फोन किया उन्होंने कहा कि इस तरह दरख्त नाल रस्ता रुकया होया। उन्होंने मैनूं कहा भी तू 10 मिनट रुक मैं आ रहा। उस वेले वो आए तो वो दरख्त उत्थों हटाया फिर जलंधर रोड ते दरख्त डिगे हुए सी वो भी हटाए। मैं लोगों को अपील करता हाँ जेडे भी जे ये देख रहे हैं वीडियो जेकर होर भी किते कोई नुकसान होया तो सानू मेरा मोबाइल नंबर 78 37 11 11 37 ते फोन करके दोबारा रिपीट करदा 78 37 11 11 37 ते फोन करके दस दिता जाए कि इस जगह ते रस्ता रुकया होया है दरख्त ना कोई नुकसान होया तो असीं उत्थे आके वो रस्ता क्लीयर करांगे। धन्यवाद।